हाउ टू फिक्स फेसबुक स्टोरेज साउंड नॉट शोइंग प्रॉब्लम्स। क्या आपके फेसबुक के स्टोरी पे साउंड नहीं आ रहा है? इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करना है आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। होता क्या है दोस्तों, आप लोग किसी के भी अपने फेसबुक पे किसी की भी स्टोरी देखते हो तो आपको सॉन्ग है, साउंड है, वो सुनाई नहीं दे रहा है। ठीक है, तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स होने वाली है और ये आज के दिन खासकर काफ़ी दोस्तों को फेस करने को मिल रही है। और कल भी ये प्रॉब्लम आ रही थी, लेकिन गाइस यहाँ से आप लोग चाहते हो इसे ठीक करना बहुत ही आसानी से, तो आज की इस वीडियो को पूरा देख लेना है। मैं आपको कमाल का प्रोसेस बताने वाला हूं जो कि आपको अप्लाई करना है। सबसे पहला काम आपको ये करना है, ऑफिशियली अपने फ़ोन की सेटिंग्स में आना है। कुछ इस प्रकार से दोस्तों इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। फर्स्ट ऑफ ऑल गाइस, यहाँ से आपको अपनी फ़ोन की सेटिंग्स में आना है। अब ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है इसका रीज़न भी आप लोग जान लीजिए। ये प्रॉब्लम कल से आ रही है क्योंकि कल फेसबुक में एक अपडेट आया है न्यू, जिसके बाद में ये प्रॉब्लम आ रही है। और काफ़ी लोगों का जो अपडेट है वो ऑटोमेटिकली लगा हुआ है, तो वो ऑटोमेटिक अपडेट हो गया है, जिसके बाद में प्रॉब्लम आ रही है। और काफ़ी लोगों ने प्ले स्टोर से फेसबुक को अपडेट किया, उनको प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। तो प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए आपको कमाल का प्रोसेस ये है। सबसे पहले आपको ऐप सेटिंग, ऐप मैनेजमेंट वाले ऑप्शंस पे आना है। आपको यहाँ से फेसबुक को ढूंढ लेना है। फेसबुक एप्लीकेशन आएगा, उसके ऊपर क्लिक करना है। एक बार आपको फोर्स स्टॉप करना है, स्टोरेज पे आना है, क्लियर कैच करना है। अब दोस्तों आपके फेसबुक का आईडी पासवर्ड आपको याद ही होगा, तो आपको अपने फेसबुक का क्लियर ऑल डेटा जरूर करना है। ओके, फेसबुक का क्लियर ऑल डेटा करना है। यदि आपको आईडी पासवर्ड याद है तो फेसबुक का क्लियर ऑल डेटा करने के बाद में आपका काम है यहाँ से कंप्लीट हुआ। उसके बाद में थोड़ा बैक आना है। अब बैक आने के बाद काफ़ी बंदे लोग ये सोच रहे हैं ये कोई ग्लिच या फिर कोई बग वगैरह होगा। आपको बताते चलें ऐसा कुछ भी नहीं है, ये कोई ग्लिच और ना ही कोई बग है। ये एक प्रॉब्लम है जो कि गाइस यहाँ से आपको फेस करने को मिल रही है। तो इस प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए आपको एक काम करना है। वो काम ये होने वाला है, आपको जो मैं तरीका बताया उसे फॉलो करना है। लास्ट में पावर वाली बटन पे प्रेस करना है। आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रिस्टार्ट करना है। जैसे ही दोस्तों रिस्टार्ट करते हो यहाँ से आपका काम है कंप्लीट हुआ। फिर उसके बाद में गूगल प्ले स्टोर ओपन करना है। सर्च बार में आपको फेसबुक सर्च करना है। फेसबुक एप्लीकेशन आएगा, इसको आपको अपडेट कर लीजिएगा। फेसबुक को दोस्तों अपडेट करने के बाद में यहाँ से आपका काम है वो भी कंप्लीट हो जाएगा। और आप लोग देख सकते हो 21 मई को ये अपडेट आया था फेसबुक के अंदर, जिसके बाद में ये प्रॉब्लम आ रही है। तो यहाँ पे आपको देखा जाए आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। आपको फेसबुक को ओपन कर लीजिएगा। लास्ट में गाइस यहाँ से आपको जाना है प्रोफाइल्स पे। आपको नीचे की साइड में आना है, रिपोर्ट प्रॉब्लम पे जाना है। आपको यहाँ से इस ऑप्शन को अनेबल रहने देना है, इसे ऑफ करना है। फिर आपको ओके करना है। थोड़ी देर आपको वेट करना है। आपको इसके अंदर इंटर कर लेना है। ठीक है दोस्तों, इसके अंदर आपको इंटर कर लेना है। आपके सामने इस प्रकार से ऑप्शंस आएगा। आपको यहाँ पे आपको यहाँ पे वग प्रॉब्लम्स को सिलेक्ट करना है, स्टोरेज। तो यहाँ पे आपको इसको ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे लिखना है डियर टीम माय फेसबुक अकाउंट स्टोरेज साउंड नॉट वर्किंग प्रॉब्लम्स सोल्व। और इस रिक्वेस्ट को सक्सेसफुली सबमिट करना है। ऐसे सबमिट करते हो आपका काम है यहाँ से कंप्लीट हो चुका है। अब फ्रेंड आप लोग देख सकते हो, आपको यहाँ पे वॉल्यूम वगैरह भी चेक कर लेना है। कहीं ना कहीं आपके फ़ोन का वॉल्यूम तो फुल तो मतलब डाउन तो नहीं है, तो आप लोग देख सकते हो फुली तरीके से वर्क कर रहा है। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो, लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं न्यू वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।